हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर उमाश्री और आपका बहुत स्वागत करती हूं। आज मैं आपको बता रही हूं मुद्रा थेरेपी के बारे में। मुद्रा थेरेपी रोगों के निवारण में बहुत कारगर है और इसको आप किसी भी पोजीशन में कर सकते हैं, बैठकर, लेटकर। इसमें स्थान का भी कोई महत्व नहीं है, कहीं पर भी बैठकर आप इस थेरेपी के द्वारा निवारण कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये आज जो मैं आपको बता रही हूँ ये है लिंग मुद्रा, और इसको बनाते किस तरह से हैं ये हम अभी आपको बताते हैं। ये देखिए, अब आपको बता रहे हैं किस तरह से ये मुद्रा बनानी है। अपने दोनों हाथों को इस तरह से लेना है, सीधा कर लेना है, और फिर देखिए किस तरह से मोड़ा जा रहा है। दोनों में फिंगर्स को इस तरह से ले लिया है। इसके बाद में इस तरह से घुमा दिया है और फिर इस तरह से ये अंगूठा ऊपर आ गया है। तो इस तरह से ये बन जाता है। और मैं एक बार इसका आपको वापस से बता देती हूँ कि दोनों हथेलियों की सभी अंगुलियों को एक दूसरे में इस तरह मिलाना है कि दाएं हाथ का अंगूठा ऊपर की ओर रहे। दाएं हाथ के अंगूठे को ऊंचा रखना है और बाएं हाथ के अंगूठे व पास वाली अंगुली से उसको घेर लेना है, घेरा टाइप बना लेना है। तो ये कहलाती है लिंग मुद्रा। और इसके फ़ायदे क्या हैं, आइए ये भी आपको बताती हूँ मैं। लिंग मुद्रा का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये सर्दी जुकाम, छाती के रोग, कफ, वेदर अगर चेंज हो रहा है उस समय पर, या बुखार आदि हो रहा है, तो उससे इसमें फ़ायदा मिलता है। इससे फेफड़ों को ताकत मिलती है और शरीर में इस तरह से गर्मी की वृद्धि होती है कि कफ उससे नष्ट ये होने लगता है। तो इस प्रकार से जो भी मनुष्य इस मुद्रा को करता है उसको अपने आहार का भी ध्यान रखना चाहिए, और अपने आहार में उनको फलों के रस वगैरह लेने चाहिए और पानी ज़्यादा पीना चाहिए। लेकिन अभी मैं फलों के रस की सलाह, अभी क्योंकि हल्की सी ठंडक बाकी है, तो फलों के रस की मैं सलाह आपको नहीं दूंगी। गर्मी में भले आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल आप कोई भी लिक्विड फॉर्म वाली चीज़ ज़्यादा लीजिए और उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। और ये मुद्रा आप अगर करते करते प्राणायाम भी करते हैं तो इससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है।